हाय एवरीवन, ईपीएफओ एसएससी के सारे शिफ्ट का एग्ज़ाम ओवर हो चुका है और इस वीडियो में देखेंगे ईपीएफओ एसएससी का कट ऑफ क्या हो सकता है। उससे पहले हम एग्ज़ाम एनालाइज कर लेते हैं कि एग्ज़ाम में क्या क्या चीज़ें पूछी थी और उसके बेसिस पे हर सेक्शन में क्या मतलब गुड स्कोर रहा होगा। तो सबसे पहले ये मेरा जो एग्ज़ाम था वो 18 को था, 18 अगस्त को एग्ज़ाम था और फर्स्ट शिफ्ट में एग्ज़ाम था। जिन्होंने फर्स्ट शिफ्ट में जिनका भी फर्स्ट शिफ्ट में एग्ज़ाम होगा उनको कुछ नई चीज़ें इसमें देखने को मिली होगी। पहली बात, इसमें सेक्शनल टाइमिंग नहीं था, लेकिन अगर आप एक सेक्शन को सबमिट करेंगे तभी आप नेक्स्ट सेक्शन में जा सकते हैं और उसके बाद आप दोबारा उस सेक्शन में नहीं आ सकते। सबसे पहले रीजनिंग ओपन हुआ था और ये जो लेवल ऑफ एग्ज़ाम था वो मॉडरेट था, लेवल ऑफ एग्ज़ाम मॉडरेट था और ये टोटली एसएससी टाइप था। ये बैंकिंग टाइप बिल्कुल नहीं था, पूरा एसएससी टाइप था और एडवांस मैथ। लेकिन यहाँ पे जो मैथ का सेक्शन था उसमें एडवांस में नहीं क्वेश्चन थे, ज़्यादातर क्वेश्चन नहीं थे, एक आध क्वेश्चन तो अलग बात है, लेकिन एडवांस मैथ्स इसमें नहीं पूछा था। रीजनिंग पूरी की पूरी एसएससी टाइप थी, जिसमें मिरर इमेज से क्वेश्चन थे, मिरर इमेज से क्वेश्चन थे, ट्राइंगल से क्वेश्चन थे और कोडिंग डिकोडिंग सीरीज से क्वेश्चन था। और रीजनिंग में 30 क्वेश्चन थे, जिसमें आराम से 27 बना सकता था कोई भी। तो जो भी मतलब 27 आदमी आराम, मतलब कोई भी कैंडिडेट 27 आराम से इसमें बनाया होगा। जीके की अगर हम बात करें तो जीके में करंट अफेयर से 3 से 4 क्वेश्चन पूछे थे करंट अफेयर्स से और हिस्ट्री जोग्राफी से क्वेश्चन थे। ये ब्लू मून से रिलेटेड ऑप्शन बहुत ज़्यादा था और इस जो क्वेश्चन थे जीके में वो भी स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन थे, यानी कि एक क्वेश्चन स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन थे। एक क्वेश्चन दिया है, साथ में उसके ऑप्शन दिए हैं, ऑप्शन के अंदर पूछा ए बी सी सही है या फिर ए बी से है या ए और सी से, ऐसे क्वेश्चन थे। और स्टैटिक जीके से जो भी क्वेश्चन थे वो काफ़ी डेप्थ में क्वेश्चन थे, अवार्ड से रिलेटेड और जो भी पर्सनैलिटी हैं उनके फील्ड से रिलेटेड क्वेश्चन था कि जिनको ये मतलब अवार्ड मिला है, साथ ही में वो किस फील्ड से रिलेटेड उनको अवार्ड मिला है। साहित्य अवार्ड से रिलेटेड क्वेश्चन था, स्पोर्ट्स से रिलेटेड क्वेश्चन था। तो जो भी क्वेश्चन थे वो एसएससी टाइप तो क्वेश्चन थे ही, मतलब ठीक है, बट उसमें भी स्टेटमेंट बेस्ड थे। तो स्टेटमेंट बेस्ड होने की वजह से थोड़ा ये टाइम कंज्यूमिंग था और यहाँ पे गलत होने के चांसेस कुछ ज़्यादा थे, मतलब चांसेस ज़्यादा बढ़ जाते हैं। और मैथ्स था, मैथ्स तो डुएबल था, इसमें क्वेश्चन अर्थमेटिक के भी थे, सिंप्लीफिकेशन भी थे, एडवांस मैथ 9 के बराबर। ठीक, तो सबसे ज़्यादा क्वेश्चन जो मैथ्स में था वो प्रॉफिट लॉस पे बेस्ड था। और भी सेक्शन से क्वेश्चन था, मिक्सचर एलिगेशन, टाइम स्पीड है और टाइम डिस्टेंस स्पीड से मेंसुरेशन से क्वेश्चन था। मैथ सेक्शन था जो अदर सेक्शन के कंपैरिजन मैथ सेक्शन था वो काफ़ी डुएबल था और अदर सेक्शन से इजी भी था। तो जीके से भी इजी था मैथ्स और तो ओवरऑल मैथ डुएबल था, आराम से इसमें अच्छा स्कोर सबने किया होगा। अब इंग्लिश की अगर हम बात करें अब अगर इंग्लिश की बात करें तो इंग्लिश में पैसेज से 10 क्वेश्चन आए थे और एक्टिव पैसेज से भर भर के क्वेश्चन थे भाई, डायरेक्ट इनडायरेक्ट से भी क्वेश्चन थे, क्वेश्चन टैग से भी क्वेश्चन थे और क्लोज स्टेज से भी क्वेश्चन थे, सिंगल फिलर्स थे, प्रीपोजिशन से भी, मतलब जो फिल करने में था उसमें प्रीपोजिशन रिलेटेड भी क्वेश्चन थे। इंग्लिश जो था वो इजी था बट ट्रिकी था, यहाँ पे गलत होने के चांसेस बहुत ज़्यादा थे। तो क्वेश्चन काफ़ी इजी लग रहा होगा बट जो आप ऑप्शन चूज़ करोगे तो वहाँ पे गलत होने के चांसेस ज़्यादा थे, मुझे ऐसा लगा। फिर भी इंग्लिश में भी आप अच्छा स्कोर कर सकते हैं, अच्छा स्कोर सबने किया ही होगा इंग्लिश में भी। तो इंग्लिश सेक्शन भी ठीक था, उसमें ज़्यादा टफ क्वेश्चन नहीं थे। और अब बात करते हैं कंप्यूटर की। हाँ, तो भाई कंप्यूटर में 10 क्वेश्चन थे और सबसे ज़्यादा जो हार्ड तो जो था वो कंप्यूटर ही था। इसमें सब कुछ था, मैच द कॉलम था, असर्शन रीज़न था, स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन था, वन लाइनर क्वेश्चन थे और सब कुछ था। बट सारे क्वेश्चन के आंसर मुझे नहीं लगता सबको आ भी रहे होंगे। तो यहाँ पे जो सेक्शनल कट ऑफ है सबकी यहाँ यहीं रुकेगी, कंप्यूटर में ही रुकेगी। और यहाँ पे बहुत सारे लोगों ने गलती भी की हुई क्योंकि क्वेश्चन का लेवल बहुत ज़्यादा अप था और
साथ में मतलब स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन थे, साथ में क्वेश्चन दिया था, क्वेश्चन के बाद उसके बाद से ढेर सारे ऑप्शन दिया था, ऑप्शन के बाद से भी पूछा था ए बी एंड सी, और वो भी काफ़ी लंबे लंबे स्टेटमेंट थे। तो बहुत ज़्यादा मतलब कंप्यूटर का तो लेवल बहुत ज़्यादा अप था, और हार्डली किसी को अगर अच्छे से भी क्वेश्चन आ भी रहा होगा तो किसी को 2 से 3 क्वेश्चन का आंसर आ भी रहा होगा, और उसमें भी क्या पता कितने गलत हो जाएं। तो इससे ज़्यादा किसी को नहीं आ रहा होगा, बहुत अच्छे से जिन्होंने प्रिपेयर किया होगा तो हार्डली 5 क्वेश्चन आ रहा होगा, इससे ज़्यादा तो नहीं आ ही रहा होगा। ठीक है, तो ये अगर ओवरऑल पेपर एग्ज़ाम की अगर बात करें तो मॉडरेट था। कंप्यूटर तो बहुत हार्ड था, और इसमें सेक्शनल कट ऑफ सबसे ज़्यादा रुकेगा तो वो कंप्यूटर सेक्शन में रुकेगा। अटेंडेंस सबसे अच्छी सबसे इसमें इंपॉर्टेंट बात है, अटेंडेंस बहुत कम था। पूरा हॉल मतलब ऐसा लग रहा था खाली पड़ा है, बहुत कम बच्चे इस एग्ज़ाम को अटेंड किए हैं। अब क्या रीज़न था ये नहीं मालूम। और यहाँ पे जो फर्स्ट शिफ्ट में गए होंगे उनको इंटरफेस से रिलेटेड प्रॉब्लम होगी, उनको पता ही नहीं होगा कि अगर हम नेक्स्ट सेक्शन मतलब कंपोजिट टाइमिंग है, तो उनको लगा कंपोजिट टाइमिंग है, नेक्स्ट सेक्शन वो करने की कोशिश कर रहे होंगे, तो उनको बाद में पता चला होगा भाई कि नेक्स्ट सेक्शन जाने के बाद फिर से हम उस सेक्शन में नहीं आ सकते। तो जिन्होंने रीजनिंग सेक्शन सबमिट कर दिया होगा नेक्स्ट सेक्शन में जाने के लिए, और तो उनके साथ तो गड़बड़ हो गया होगा, तो ये भी फैक्टर है। और टाइम स्विच सेक्शन को स्विच न करने की वजह से टाइम मैनेजमेंट नहीं हो पाया होगा, तो इस वजह से बहुत लोग का पेपर ख़राब भी हुआ होगा। और पूरे पेपर में स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चन भर भर के थे, जिस वजह से टाइम बहुत ज़्यादा कंज्यूम हुआ होगा। और तो अगर कट ऑफ की बात, तो ये पूरा ओवरऑल हो गया। अगर हम कट ऑफ की बात करें तो कट ऑफ लो ही जानी, बहुत ज़्यादा अप नहीं जाएगा, क्योंकि पेपर का लेवल इस हिसाब से था। अगर जिन्होंने 105 से लेके 105 से अबव यूआर या ओबीसी अबव, या 105 क्वेश्चन सही सही अटेम्प्ट किए, तो उनको डेफिनेटली अपने टाइपिंग टेस्ट पे फोकस करना चाहिए, क्योंकि बहुत ज़्यादा कट ऑफ नहीं जाएगा। कट ऑफ इतना में ही वेरी करेगा, और क्वेश्चन यानी 105 से लेके 110 के बीच में जिन्होंने भी अटेम्प्ट किया है उनको अपना टाइपिंग फोकस करना चाहिए, इससे ज़्यादा कट ऑफ जाने वाला नहीं है। और ये यूआर ओबीसी दोनों के लिए है, 105 से 110, और बाकी जो कैटेगरी उनका 2-3 क्वेश्चन कम, उससे ज़्यादा कम नहीं। तो ये ओवरऑल कट ऑफ रहा, और ये इससे इतना अगर आपका सही है तो आपको डेफिनेटली अपनी टाइपिंग पे फोकस करना चाहिए। तो ये ओवरऑल एसएससी एग्ज़ाम का एनालिसिस, साथ में कट ऑफ क्या हो सकती है कट ऑफ। और इस एग्ज़ाम में अटेंडेंस भी कम था, तो इस एग्ज़ाम में अटेंडेंस कम था, तो आई डोंट नो रीज़न क्या रहा है अटेंडेंस कम होने का, लेकिन इस एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा अटेंडेंस कम था। जैसे बैंकिंग एग्ज़ाम में बहुत ज़्यादा अटेंडेंस होता है, लेकिन यहाँ पे कम था। क्यों कम था रीज़न नहीं मालूम। सो ये एसएससी एग्ज़ाम के लिए अगर आपका 105 से 110 के बीच में आ रहा है तो आप प्रिपेयर करो टाइपिंग के लिए। सो दिस इज़ ऑल अबाउट एसएससी एग्ज़ाम एनालिसिस एंड कट ऑफ। मिलते हैं नेक्स्ट स्टूडेंट, तब तक के लिए बाय बाय।